इंस्टाग्राम फनी कमेंट्स, चैनल को सब्सक्राइब और कर लेना। Today, all of us, we are in our field and we have come here to irrigate our field, our farm. And here is my husband is eating bati chokha on this banana leaf. तो चलिए शुरू करते हैं। मैम, इंग्लिश का कोर्स कितने में मिलेगा? फॉरनर्स ने इंडियन वीपन लगा लिया। मीठा एआई है या रियल है? ले मुँह दिया तेरी डिग्री पर। प्रीमियम किसान है।